इसका बेड कितना लंबा है? 2 मीटर का। और मैक्सिमम बोर कितना हो सकता है? 1 मीटर तक। मतलब जॉब कैसा भी आ जाए। कितना पुराना है मशीन है? पामा कंपनी का है। मैं इसमें चला रहा हूँ, मेरे को 17 साल हो गए हैं, इससे पहले पता नहीं अब। ऐसा है क्या? और कौन सा मशीन है आपके पास? बोरिंग। ये वीएमसी है क्या?